नमस्कार। आज हम आपको रोजेडेक्स के बारे में बताएंगे। ये बलगम वाली खांसी के लिए आता है। ये जमा हुआ कफ पतला करके निकाल देता है। ब्रोंकियल अस्थमा वगैरह में भी काम करता है और ये 172 रुपये का आता है। कैसा भी जमा हुआ कफ को पतला करके निकाल देता है। धन्यवाद।